अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं WM न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट वाजिदुल्लाह। जैसा कि काफ़ी लोगों ने पूछा था कि आप IJP रोड की वीडियो बनाए, हमें दिखाए कि IJP रोड अभी कहां तक बना है, कितने % काम हुआ है। तो आज मैं दोबारा IJP रोड पे खड़ा हूं और आपको दिखाऊंगा कि यहाँ पे कितना % काम हुआ है और क्या मंजर पेश कर रहे हैं। आया वाकई ये इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक बनाया गया है या इस पर थोड़ा हल्का फुल्का काम किया गया है। तो ये मैं आपको दिखा सकता हूँ। ये बिल्कुल हम PTCL के जो दफ्तर के सामने खड़े या सोशल सिक्योरिटी अस्पताल के सामने खड़े, ये टर्न आप देख सकते हैं कि काफ़ी बड़ा टर्न यहाँ पे दिया गया है और काफ़ी बेहतरीन रोड ये बनाया गया है। दोनों साइडों पे आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा खुला रोड है। ये जो हमारे मोटरवेज है उसके डबल ये रोड बनाया गया है, उससे भी ज़्यादा बड़ा रोड है। ये आप दोनों साइडों पे देख सकते हैं। दोनों साइडों पे हम कोशिश करेंगे कि आपको दिखाएंगे। बैक साइड पे फिरोदाई मोड़ तक भी दिखाएंगे, आगे कोशिश करेंगे मंडी मोड़ तक जाएंगे। आज आपको फिरोदाई मोड़ से मंडी मोड़ तक रोड दिखाएंगे कि कितने % काम हुआ है, कितने % अभी इस पे ऊपर बाकी है। क्योंकि मंडी मोड़ से आगे फैजाबाद तक रोड पे इतना काम नहीं हुआ, वहाँ पे 10-15% हुआ है। यहाँ पे तकरीबन 90 के आसपास काम हुआ है। बिल्कुल साइडों पे थोड़ा काम रह गया है, सिर्फ फूल या दरख्त लगाने, और दरमियान में सिर्फ जगह बिल्कुल बनाई गई है, लेकिन सर यहाँ पे सिर्फ फूल लगाने के लिए और दरख्त लगाने का काम बाकी है। बाकी तकरीबन यहाँ पे काम कंप्लीट हुआ है। असर का टाइम है, काफ़ी ज़्यादा आप देखते हैं, रश भी बहुत ज़्यादा है, धुआं भी बहुत ज़्यादा है, गाड़ियों के साथ आ रहे हैं क्योंकि काफ़ी अर्से से बारिश नहीं हुआ। तो इस साइड पे हम ये आपको फिरोदाई मोड़ वाली साइड पे हम दिखाएंगे कि इस साइड पे आप देख सकते हैं कितना खुला रोड ये एक साइड पे बनाया गया है। एक साइड के रोड आप देख सकते हैं, रश भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा होते हैं। ये वो रोड है, यहाँ से लोग डरते थे, कतराते थे कि अगर इस रोड पे हम जाएंगे तो हमारे 3 से 4 घंटे लग सकते हैं फिरोदाई मोड़ से मंडी मोड़ तक। लेकिन अब आप 2-3 मिनट में या 4 मिनट के फासले पर आप फिरोदाई मोड़ से मंडी मोड़ तक जा सकते हैं। बहुत बेहतरीन रोड बनाया गया है। एक चीज़ जो यहाँ पे कमी अभी तक रह गई है, यहाँ पे टर्न उन्होंने बहुत कम दिया। ये एक ही टर्न दिया है फिरोदाई मोड़ से मंडी मोड़ के दरमियान। यहाँ पे 2 और स्टॉप आते हैं, कच्चा स्टॉप आते हैं, फिरोदाई आगे किरच फैक्ट्री वाला आता है, किरच फैक्ट्री से पहले एक स्टॉप आते हैं। आया देखे जाएंगे कि वहाँ पे देते टर्न देते यानी कच्चा स्टॉप पे तो अभी तक टर्न नहीं दिया, बिल्कुल वहाँ पे कंप्लीट कर दिया गया है, वो भी हम आपको दिखाएंगे। इस साइड पे ये रोड आप दूसरा भी देख सकते हैं, ऊपर से जो KPK वाली साइड से जो गाड़ी आती है उस साइड से भी आप ये रोड देख सकते हैं। आगे हम जाएंगे, आपको दिखाएंगे। रश यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है। दूसरा यहाँ पे साइडों पे सेफ्टी बहुत कम है। यहाँ पे जितने भी लोग आएंगे एक्सीडेंट के बहुत ज़्यादा चांसेस है। तो जो लोग देखते हैं उनको चाहिए कि ये रोड के साइड पे सेफ्टी लाजमी दिया जाए, जिस तरह मोटरवे के ऊपर होते हैं। क्योंकि यहाँ पे अभी जो बिल्कुल ये कंप्लीट नहीं हुआ, लेकिन लोग इतने तेज़ी से जाते हैं बमुश्किल आप इस रोड को क्रॉस कर सकते हैं। तो उसके ऊपर पैदल पुल भी देने चाहिए और साइड के ऊपर सेफ्टी लाजमी देनी चाहिए कि छोटे बच्चे जो है ना रोड की तरफ ना आए। हम आगे चलते हैं, आपको ये रोड आगे भी दिखाते हैं कि आगे क्या कुछ चीज़ें हुई है अभी तक और कितना काम बाकी है। तो आप हमारे साथ रहिए।